राम राम दोस्तों, आज हमने किया 2 सुपर बाइक का रील शूट होने जा रहा था ऑफ बीट लोकेशन में, तो हमने करी नाश्ता और फिर हम चले गए लोकेशन पे। जैसे ही हम लोकेशन पे पहुंचे हमने किया कैमरा सेटअप। पहले हमने लिया CBR का सिंगल शॉट। 2 बाइक को एक ही साथ में शूट करेंगे, ठीक है। हेलमेट लगा के पूरा गर्मी फील हो रहा है यार। और हमने किया यहाँ पे इंट्रो शूट। हवा आ रहा है मस्त। आधा शूटिंग खत्म हो चुका है। अभी हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं लंच, नाश्ता, मैगी और ऐसा व्यू देखिए, मजा आ गया भाई। फॉलो मी फॉर फाइनल रिजल्ट।